अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी अम्मी बना रही हैं चिकन सैंडविचेस। चिकन सैंडविचेस के लिए 2 चिकन ब्रेस्ट ले लिए हैं, इसे क्यूब्स में काट लिए और 1 टेबल लेमन जूस डाल दिया। अब 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल रहे हैं, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अगर ये ना हो तो आप नॉर्मल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, और हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर और हाफ़ टी स्पून भुना कुटा ज़ीरा और 1 टेबलस्पून दही और 1 टीस्पून सॉल्ट। अब इन चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब इसमें 1 टेबलस्पून ऑयल डाल रहे हैं और इसे भी हम मिक्स करके 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। ये 1 घंटा मैरिनेट हो गई है। अब पैन में 2 टेबलस्पून ऑयल डालें और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें ये चिकन डालेंगे। हम इस चिकन को मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट तक ढक के पकाएंगे। ये 10 मिनट हो गए इसे पकते हुए। अब हम चेक करते हैं, इसमें अभी भी पानी है, तो हम इसे 10 मिनट और पकाएंगे जब तक इसका पानी खुश्क ना हो जाए। अब ये पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है। अब हम इसे अच्छी तरह और पकाएंगे कि इसमें अच्छा गोल्डन सा कलर आ जाए। अब ये चिकन तैयार हो गई है, तो अब हम इसका फ्लेम बंद कर देंगे। अब इन सैंडविचेस में जो हम सॉस डालेंगे वो अब बनाते हैं। सबसे पहले पैन में 2 टेबलस्पून बटर डालें। जैसे ही बटर मेल्ट होना शुरू हो जाए, इसमें आप 2 टेबलस्पून मैदा डाल दें। मैदा डाल के इसे तेज़ी से विस्क से चलाएं कि ये जले ना, और इसे अच्छी तरह से पकाएं। ये अब हमारा मैदा पक गया है, तो अब हम इसमें 1 कप दूध डालेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से चला लेंगे कि इसमें लम्स ना बने। अब जैसे ही हमने उसे अच्छी तरह से विस्क से चला लिया, अब हम इसमें 1 कप और दूध डालेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से विस्क से चला लेंगे। दूध अब थोड़ा थिक होना शुरू हो रहा है, तो अब हम इसमें हाफ़ चिकन क्यूब डालेंगे और हाफ़ टी स्पून हम डालेंगे वाइट पेपर, 1/4 टीस्पून सॉल्ट, और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम हाफ़ टी स्पून मस्टर्ड पेस्ट डालेंगे। अब ये देखें थोड़ा थिक हो गया है, तो हम इसमें 1 क्यूब क्रीम चीज़ का डालेंगे। ये मेरे पास ये बड़ी क्रीम चीज़ का क्यूब था, तो अगर आपके पास ट्रायंगल वाली हो तो वो आप 2 डालिएगा। इसे भी हम अच्छी तरह से विस्क कर देंगे। अब थोड़ी देर पकाने के बाद ये अच्छा सा थिक हो गया, तो अब हम इसमें ऑरिगेनो हाफ़ टी स्पून डालेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी देख लें, ये ठंडे होने के बाद और थिक हो जाएगा, तो अब इसका हम चूल्हा बंद कर देंगे और इसे ठंडे होने के लिए रख देंगे। अब हम ये सैंडविचेस असेंबल करते हैं। ये चिकन श्रेड कर ली थी और ये हम लोगों ने ब्रेड को ग्रिल मार्क्स दे दिए थे, और बॉटल में जो हम लोगों ने वाइट सॉस बनाया था वो डाल लिया। सबसे पहले एक ब्रेड स्लाइस लें, फिर उस पर ये श्रेडेड चिकन रखें। उसके बाद आप अच्छा सा ये सॉस डालें और ऊपर नेक्स्ट स्लाइस रख के। अब एक दूसरा तरीका बताते हैं। अब वही सेम स्टेप्स फॉलो करें। लेकिन इस सैंडविच में हम रखेंगे पिकल्ड क्यूकम्बर्स। अगर ये नहीं हो तो आप हॉट सॉस डाल सकते हैं।
ये थोड़ा और फ्लेवर देता है और इससे भी सैंडविच बहुत अच्छा लगता है। अभी हमारे 2 तरीके से सैंडविच तैयार हो गए। इसी तरीके से हम बाकी सारे सैंडविचेस तैयार कर लेंगे। ये सैंडविचेस आप बच्चों को इस तरह लंच बॉक्स में दे सकते हैं। ये बाकी भी सैंडविचेस हम लोगों ने तैयार कर लिए हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।